आप देखिए ये हमारे खेत में लगा हुआ है सिस्टम, और जैसे जैसे हवा चल रही है गति उसकी घट बढ़ रही है, उसी हिसाब से तेज़ और धीमा चल रहा है। इसमें मोटर भी ऊपर लगा हुआ है, जहां आप देख रहे हैं ये जगह पर मोटर लगा हुआ है, और ये हवा से भी चलता है, इसके साथ साथ ये बिजली से भी चलता है। हवा बिल्कुल ना के बराबर चल रही है, इसलिए इसी धीमी गति से चल रहा है। जैसे जैसे हवा की स्पीड बढ़ती है उसी गति के हिसाब से ये स्पीड पकड़ता है।